दुनिया की टॉप 3 रेयर सुपर कार्स जो कि इतने रेयर हैं कि अगर इनमें से आपने किसी एक को भी देख लिया तो समझो आपने दुनिया के किसी 8वें अजूबे को देख लिया। हाँ भाई सच में, वीडियो को एंड तक देखने के बाद आप भी यही बोलोगे कि ये किसी 8वें अजूबे से कम नहीं है। नंबर 3 पर आती है लैम्बोर्गिनी वेनेनो, जिसके इस पूरे वर्ल्ड में खाली 14 यूनिट से मौजूद है। बात करें अगर इसके प्राइस की तो इस कार की एक्स शोरूम प्राइस है 66 करोड़। नंबर 2 पर आती है बुगाटी सेंटो डीसी। बुगाटी की ये मॉडल सेंटो डीसी की इस पूरी दुनिया में खाली 10 ही यूनिट्स मौजूद है। बात करें अगर इसके प्राइस की तो इस कार की एक्स शोरूम प्राइस स्टार्ट होती है 61 करोड़ से लेकर 64 करोड़ तक। अब लास्ट नंबर 1 पर आती है दुनिया की रेयरेस्ट सुपर कार कोनिग्सेग 1, जिसका इस पूरी धरती पर खाली सिंगल पीस ही मौजूद है।